दोस्तों आज मैं ऑमलेट बना के खाऊंगा। ऑमलेट बनाने के लिए इस बड़े से अंडे को तोड़ना होगा। तो चलो दोस्तों इस अंडे को तोड़ के देखते हैं। अरे दोस्तों इस अंडे में तो एक लड़की है। चलो दोस्तों अब इस पिंक वाले अंडे को तोड़ के देखते हैं इसका ऑमलेट बनेगा या नहीं। अरे दोस्तों इस पिंक वाले अंडे में भी लड़की है। अब ये एक आखिर पीला अंडा बचा हुआ है। अब इसको भी तोड़ देखते हैं इसके अंदर क्या है। इसका ऑमलेट बनेगा या नहीं उसे देखने से पहले रुक जा बेटा, मैं तुझे मैजिक करना सिखाती हूँ। सबसे पहले लाइक और सब्सक्राइब करना है, फिर उसके बाद शेयर वाली बटन पर क्लिक करना है और व्हाट्सएप पर दबा कर रखना है। कुछ इस प्रकार का मैजिक होगा। अगर तुम्हें यकीन नहीं है तो बेटा खुद ही करके देख लो। अरे दोस्तों इसमें तो बहुत सारे तरबूज हैं। चलो इन्हें ही खा लेता हूँ।